डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। सर मैं अवैस बेटा, एक सवाल भी आपसे पूछना है। आपके सामने कंप्यूटर ऑन है, मुझे ये बताएं कि ये जो आखिर में नीले रंग की पट्टी नज़र आ रही है, इसे क्या कहा जाता है? स्क्रॉल बार। सोच लें। हाँ खैर बेटा, हाँ टास्क बार, वेरी गुड, टास्क बार, अब आपको याद आ गया है। ठीक है जी, आप अपना टाइप करना शुरू करें बेटा, वेरी गुड। नॉर्मल पर आपने लिखना है, छोटा सा टेस्ट है। यस जी, आप इसको बड़ी आसानी के साथ परफॉर्म कर पाएंगे जी। अगर आप 50 से ऊपर लिखेंगे तो फिर बच्चे तालियां बजाते हैं, अदरवाइज नहीं। गलती बहुत हो रही है, क्या हो? यार आप इतना ज़्यादा रीसेट नहीं कर सकते इसे अब। शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। सर नहीं, सर नहीं, मेरी 50 आ रही है। 39 आपका स्कोर आया है, मैंने अभी नोट किया है। सर 50 आ रही थी। एक बार और ट्राई करने दें आपको, अगर ना 50 आई। सर 50 आ जाएगी, पक्की बात है। मेरे हाथ ठंडे पड़ गए। अच्छा चले, एक दफ़ा आप और लिख लें, एक दफ़ा और लिख लें जी। अब ऐस को एक चांस हम और दे रहे हैं। वैसे 39 आई थी जी इससे पहले। शाबाश शाबाश बेटा, मुझे लगता है कि इस दफ़ा इंक्रीज हो गई है स्पीड आपकी। वेरी गुड जी, वेरी गुड, शाबाश। शाबाश शाबाश, वेरी गुड। लेकिन अब आपने रीसेट नहीं करना, जो भी स्कोर आए। स्कोर अच्छा ही है मेरे ख्याल में। 47, वेरी गुड जी, वेरी गुड, वेरी गुड जी, 47। ठीक है वैसे इसका मतलब है आप सही कह रहे थे, स्पीड आपकी ज़्यादा है, लेकिन इससे पहले आपका स्कोर ठीक नहीं था। लेकिन इस हिसाब से भी आप 50 से ऊपर नहीं गए, तो स्कोर आपका जो है वो 20 होगा। यस जी, 20 स्कोर आपको दिया जा रहा है 25 में से। लेकिन खैर आप नेक्स्ट ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू बेटा, थैंक यू, शाबाश।